الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درود پڑھ لیجئے اللہ کے رسول حضرت محمد آپ حضرات سن رہے ہیں اور اللہ کے اس پیغام کو اور اسلام کے اس فطری حکم کو آپ تک پہنچایا جا رہا ہے کہ ہمیں سوسائٹی میں ایک دوسرے کے ساتھ کیسا برتاؤ کرنا چاہیے. جب تک ہم ایک دوسرے کی ریسپیکٹ نہیں کریں گے, جب تک ہم ایک دوسرے کا احترام نہیں کریں گے, اس وقت تک ہماری سوسائٹی اچھی سوسائٹی نہیں ہو سکتی. احترام, ریسپیکٹ اور ادب اس وقت ہوتا ہے جب اللہ کا خوف اور اس کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اطاعت کا جذبہ ہمارے دلوں میں ہو. جب تک خدا کا خوف نہ ہو, حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اطاعت کا جذبہ ہی نہ ہو, تو آپ یقین مانیے کہ اس وقت تک ہم ایک دوسرے کا احترام نہیں کر سکتے. اگر ایک لڑکا اپنے باپ کا احترام کرتا ہے, ایک شاگرد اپنے استاد کا احترام کرتا ہے, مرید اپنے پیر کا احترام کرتا ہے, مقتدی اپنے امام کا اہتمام کرتا ہے, تو کیوں یہ اہتمام اور یہ احترام اور یہ ریسپیکٹ کیوں ہے؟ اس لیے کہ ان لوگوں کے دلوں میں اللہ کا خوف. وہ یہ جانتے ہیں کہ ایک لڑکے کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے باپ کا ادب کرے. ایک مرید سمجھتا ہے کہ اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے شیخ کا احترام کرے. میرے عزیز, یہ تمام تعلقات اور یہ تمام رشتے اسلامی ہیں, اور جب تک اسلام کی حمیت اور اسلامی جذبہ ہمارے درمیان نہیں ہوگا, ہم ایک دوسرے کا احترام نہیں کر سکتے. اس کے ساتھ ساتھ اس بات کو خوب یاد رکھیے کہ آدمی دوسروں کی عزت اس وقت کرتا ہے کہ جب وہ اپنی حقیقت کو اپنے سامنے رکھے اور وہ یہ سمجھے کہ ہم سے خطائیں بھی ہوتی ہیں, غلطیاں بھی ہوتی ہیں, اور ہم واقعی میں اپنی سوسائٹی میں سب سے چھوٹے. جب اس کے دل میں اپنے چھوٹے ہونے کا اور گنہگار ہونے کا خیال جب اس کے دل میں ہوگا, تو جب ہی وہ دوسرے کا احترام کرے گا. یعنی اپنے آپ کو جب وہ چھوٹا سمجھے گا, جب ہی تو وہ دوسروں کو بڑا سمجھ سکتا ہے. اور جب وہ یہ سمجھے کہ میں سب سے بڑا ہوں, تب آپ خیال فرمائیے کہ وہ دوسروں کو بڑا کیوں سمجھنے لگا. میرے عزیز دوست, یہی چیز ہے کہ جو اسلام نے ہمارے سامنے پیش کیا اور بتایا کہ جس اسٹیج پر تم ہو, اپنے آپ کو اس اسٹیج پر سمجھو اور یہ سمجھو اللہ تعالیٰ نے تم سے بہتر مخلوق اس نے پیدا کی, بہتر سے بہتر علم والے, بہتر سے بہتر عمل اور فضل والے دنیا میں موجود ہیں. جب تمہارے دل و دماغ میں یہ بات ہوگی, تو تمہارے اندر تکبر نہیں پیدا ہو سکتا, اور جب تکبر پیدا نہیں ہوگا, تو جب بھی تم دوسرے کا احترام اور ادب کرو گے, اور جب تمہارے دل و دماغ میں تکبر پیدا ہو گیا, تو پھر آپ دوسرے کا احترام کیوں کرنے لگے؟ میرے عزیز دوستو, یہ وہ آگ ہے جو گھر گھر میں لگ رہی ہے. ہم نے یہ سمجھ لیا کہ پانچ وقت ہم نے نماز ادا کر لی, الحمدللہ, بڑی خوشی کی بات ہے. اللہ تعالیٰ توفیق دے پانچ وقت نماز پڑھنے کی. لیکن پانچ وقت نماز پڑھنے کے ساتھ ساتھ حقوق العباد میں ان چیزوں پر خیال رکھنا بھی ضروری ہے. یہ نہیں کہ نماز پانچ وقت کی اور اللہ کے بندوں پر ظلم کیا, ان پر ستم کیا, ان کے حقوق کو
जानिए उनकी जो इबादतें हैं उन इबादतों का समरा दुनिया में भी कुछ नहीं मिलेगा और आखिरत में तो जाहिर है तो जाहिर है कि छोटा बड़ों का अदब क्यों करने लगा। माना जो हुए कि हमें चाहिए कि हम छोटों के साथ प्यार और मोहब्बत से पेश आए। सख्ती और जबरदस्ती इन चीजों का उमूमन फायदा अच्छा नहीं हुआ करता। और इसी तरह से छोटों को यह हुक्म दिया गया कि वो बड़ों का अदब करें। मेरे दोस्तों इस्लाम का यह हुक्म है। इस्लाम ने हमें बताया कि जहां बड़े आदमी मौजूद हों, जहां दो आदमी बात कर रहे हों, अदब यह है कि तीसरा आदमी को वहां नहीं जाना चाहिए, शायद वो कोई प्राइवेट बात आपस में कर रहे हों। और अगर वो मजलिस आम है और अगर छोटा कोई उस मजलिस में हाजिर हो जाए तो छोटों को यह हुक्म दिया गया कि वो अलग बैठे और बड़ों की बातें सुने, गौर से सुने। ये नहीं कि बड़ों की बातों में जाकर दखल दे। ये सब हमें कानून शरीयत ने बताया। आप देखते नहीं नमाजों में भी आखिर इसी का तो लिहाज रखा गया है कि जो मर्द और बालिग है उनके लिए सफे आगे रखी गई है और छोटों के लिए हुक्म दिया गया कि वो पीछे हो। ये भी एक अदब है। इसी तरह से मेरे दोस्तों गुफ्तगू में भी हमें ये अदब सिखाया गया कि देखो जब कोई बड़ा आदमी बोल रहा हो तो छोटे चुप रहे। और फिर गुफ्तगू का यह भी अदब है कि जब एक आदमी बोल रहा हो तो दूसरे आदमी सुने। ये नहीं कि सभी बोलना शुरू कर दें। मेरे अजीज दोस्तों ये सब इस्लाम ने हमें इन बातों पर पूरी पूरी तवज्जो दिलाई है। और इस्लाम ने हमें बताया है कि एक दूसरे की रिस्पेक्ट किस तरह हो सकती है और हमारी सोसाइटी अच्छी कैसे हो सकती है। तो मैं ये अर्ज कर रहा था कि माँ बाप के बाद बड़े भाई का नंबर है। बड़े भाई का भी हमें अदब करना चाहिए। बड़े भाई के अलावा छोटे भाई के साथ हमें मोहब्बत करनी चाहिए। और मोहब्बत और अदब, मोहब्बत और शफकत यह है कि बड़ा जो है वो छोटे को अच्छी तालीम दे। शफकत और मोहब्बत के माना यह नहीं जैसा कि हम लोग समझते हैं। शफकत और मोहब्बत के माना यह समझते हैं कि एक सूट के बजाय हम चार सूट अपने लड़के को अगर सिला दें तो यह समझा जाता है कि जी इसके बाप को इसके बेटे से बड़ी मोहब्बत है। हालांकि यह मोहब्बत का मफहूम नहीं। खाने में अगर आप बेहतर से बेहतर खाना खिलाइए, बेहतर से बेहतर कपड़ा पहनाइए, लेकिन यह समझ लेना कि बस शफकत और मोहब्बत इसी में है, यह गलती है। आप यकीन मानिए कि आदमी जो प्यारा होता है वो अपनी बॉडी की वजह से नहीं होता। वो नाक और कान और मुंह और ये जो 3.5 हाथ का आदमी है ये प्यारा नहीं होता, बल्कि प्यारे उसके कैरेक्टर होते हैं, उसकी तहजीब, उसका तमद्दुन, उसका नॉलेज। ये चीजें मेरे दोस्त होती हैं कि जिनसे दुनिया प्यार करती है। ऐसा आदमी जो बैड कैरेक्टर हो, जिसके अंदर अदब और इखलाक ना हो, वो मेरे दोस्तों जमीन पर भी बोल होता है। इसलिए एक बाप का और बड़े भाई का फर्क सिर्फ ये नहीं कि वो अपने बेटे को या छोटे भाई को सिर्फ खाना खिलाएं और कपड़े पहनाएं और लाडो प्यार की जिंदगी बसर कराएं, बल्कि उमूमन देखा यह गया है कि अगर छोटों के साथ ज्यादा अगर लाडो प्यार किया जाए तो उसका नतीजा ये होता है कि हमारे बच्चे खराब हो जाते हैं और उनको सही माना में मेरे दोस्तों मौका नहीं मिलता कि वो कुछ सीखे या कुछ वो तालीम हासिल कर सके। इसलिए सबसे बड़ी मोहब्बत और बड़ी शफकत यह है कि एक बाप अपनी औलाद को अच्छी तालीम। आप हजरात ने यह बात सुनी होगी कि हारून रशीद का बेटा मामून अल्लाह होकर इतना बड़ा फाजिल, बाप तो उसका फाजिल था ही, बेटे का हाल यह था कि उसकी तालीम के लिए बड़े बड़े मुहद्दिस और बड़े बड़े अल्लामा अपने वक्त के उनको हारून रशीद ने मुकर्रर किया। और मामून जब तालीम के लिए जाता तो वो उस्ताद पढ़ाने के लिए नहीं जाते, बल्कि मामून खुद मामून जो है वो अपने मकाम पर खड़ा है और उस्ताद जो है अपना पांव धो रहे हैं और मामून जो है वो तालीम दे रहा है। तो हारून रशीद ने अपने बेटे से कहा कि मामून क्या तेरे हाथ टूट गए हैं कि उस्ताद जो है वो अपने हाथ से अपने पांव धो रहा है, तू अपने हाथ से उस्ताद के पांव क्यों नहीं धोता।
जरा आप ख्याल तो फरमाइए कि जिसका बाप सल्तनत अब्बासिया का फरमा रवा हो और जिसका बेटा मामून रशीद, उसका हाल यह है कि बड़े बड़े मुहद्दिस के सामने जब मामून रशीद जाते तो एक एक मजलिस के अंदर एक एक हजार हदीसें उन्होंने पढ़ी, और जैसे ही पढ़ी वैसे ही मामून रशीद ने याद कर लिया। इस कदर अल्लाह ताला ने मामून रशीद को कुव्वत हाफ़ज़ा और कैचिंग पावर, यानी किसी चीज को नकल करने की कुव्वत अल्लाह ताला ने उनको दी थी। लेकिन इन तमाम खूबियों के बावजूद आप देख रहे हैं कि हारून रशीद क्या कह रहा है कि भाई तू अपने उस्ताद का अदब कर। मेरे अजीज दोस्तों, आप ख्याल फरमाइए कि उस वक्त को देखिए और वो निजाम तालीम जो हमारी नजर में है, और हम आज के वक्त को देखें कि उस्ताद और शागिर्द, मेरे दोस्तों दोनों फ्रेंड मालूम होते हैं, दोनों दोस्त मालूम होते हैं, पता नहीं चलता कि इनमें उस्ताद कौन है और शागिर्द कौन है। मेरे अजीज दोस्तों, इल्म जो है ये बड़ी अच्छी चीज है, लेकिन उसके साथ साथ जब तक इल्म पर हमारा अमल नहीं होगा उस वक्त तक आप यकीन मानिए कि इल्म का जो फायदा है वो हम हासिल नहीं कर सकते। अल्लाह पर तो मैं याद कर रहा था कि बड़ों की शफकत और बड़ों की मोहब्बत यह है कि वो छोटों को अच्छी तालीम दें, और यह भी तो तालीम ही है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का इरशाद है, 7 साल का बच्चा हो तो नमाज के लिए हुक्म करो, यह तालीम है, सबसे बड़ी तालीम है। 10 साल का हो जाए तो नमाज के लिए उसको मारो, बहुत बड़ी तालीम है। अल्लाह अकबर। और फिर ये मारने वाली बात और हुक्म करने वाली बात जो है वो सिर्फ लड़के ही के साथ खास नहीं, बल्कि मर्द को हुक्म दिया गया, शोहरों को हुक्म दिया गया कि तुम अपनी बीवियों को नमाज का तुम हुक्म करो। बल्कि यहां तक फुकहा फरमाते हैं कि एक शोहर अपनी बीवी को नमाज के लिए सख्ती भी कर सकता है और मार भी सकता है। मेरे अजीज दोस्तों, जब ये हुक्म शरीयत की तरफ से शोहरों को दिया गया तो अब आप ख्याल फरमाइए कि नमाज का अदब और नमाज की तालीम किस कदर जरूरी है। लेकिन आपने कभी यह नहीं सुना होगा कि किसी शोहर ने अपनी बीवी को नमाज के लिए मारा हो, कभी आपने नहीं सुना होगा। बात बात पर लड़ाई होती है, और जनाब जरा खाने में अगर नमक तेज हो गया तो उस वक्त बेचारी औरत की शामत आ जाती है, अगर कपड़े अच्छे नहीं धुले तो उस वक्त औरत की शामत आ जाती है, अगर औरत ने और बीवी ने अगर मर्द की ख्वाहिश पर अमल नहीं किया तो उस वक्त उस बेचारी की शामत आ जाती है। लेकिन नमाज के लिए कभी आपने नहीं सुना होगा कि किसी शोहर ने नमाज के लिए बीबी से सख्ती की हो। तो मेरे अजीज दोस्तों, जो काम हमें करने का है उन कामों को हमने फरामोश कर दिया है, और जो काम करने के नहीं है उन कामों की तरफ हमारी तवज्जो होती है। तो मैं अर्ज कर रहा था कि बेहतरीन शफकत औलाद पर और छोटों पर यह है कि उसको सच्ची बात बताओ, अच्छी बात बताओ, क्योंकि अच्छी बातें जो होती है मेरे दोस्तों वो हर जमाने में काम आती है, और वो एक ऐसी दौलत है कि दुनिया की दौलत खत्म हो सकती है लेकिन जो ये इल्म है ये खत्म नहीं हो सकता। अब आप ख्याल फरमा लीजिए, हाफिज कुरान को देख लीजिए, हम लोग अपनी सोसाइटी के अंदर जो लोग हाफिज होते हैं हम ये समझते हैं कि बस ये हाफिज साहब हो गए। हालांकि आप गौर करेंगे तो आपको मालूम होगा कि हाफिज कुरान का होना यानी सीने में अगर किसी के कुरान हो तो आप ख्याल फरमाइए कितनी अजीम दौलत है, और वो माँ बाप किस कदर मुबारकबाद के काबिल है कि जिन्होंने अपने बेटे को हाफिज कुरान किया, और उस हाफिज कुरान की आप पर्सनैलिटी, उसकी शख्सियत को देखिए कि वो इस दुनिया में हाफिज कुरान है और आखिरत के अंदर मेरे दोस्तों वो एक नहीं दो नहीं अपने रिश्तेदारों में बहुत से आदमियों की वो हिफाजत करेगा, और उसकी बरकत से मेरे दोस्तों उसके माँ बाप के सर के ऊपर ताज पहनाया जाएगा, और कयामत में लोग देखेंगे कि ये हाफिज कुरान है और ये उसके वालिदैन है। तो मेरे अजीज दोस्तों, बताना ये है कि अपने बच्चों को दीन की तालीम भी दिलाइए, दीनी तालीम की तरफ भी तवज्जो कीजिए, क्योंकि यही बेहतरीन तरबियत है और बेहतरीन शफकत है जो एक बाप अपनी औलाद के साथ कर सकता है। और बाकी अल्लाह ताला आपको तौफीक दे, आप खिलाइए पिलाइए और जो दूसरे मामला थे, अल्लाह तौफीक दे तो 2-4-5-10 लाख रुपए भी आप दे दीजिए, कोई हर्ज नहीं है। लेकिन याद रखिए कि इन तमाम चीजों से मोहब्बत और शफकत का हक अदा नहीं होगा जब तक अपने छोटों को अच्छी तालीम और अच्छी तरबियत न दीजिए। अल्लाह अकबर। एक अजीब गरीब वाकया मैं आपसे अर्ज करूं, हुजूर इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह तशरीफ फरमा है, एक लड़का गेंद खेल रहा था और उसने जो
वो किक मारी गेंद में, तो वो गेंद जो है वो इमाम आजम रहमतुल्लाह ताला अलैह के पास आ गया और वो लड़का कुछ बेअदब मालूम हो रहा था देखने में, इतने बड़े इमाम आजम उसने अदब नहीं किया और वो गेंद जो है वो इमाम आजम के पास आ गया। इमाम आजम रहमतुल्लाह ताला अलैह ने उस लड़के की तरफ देखा और देखकर फरमाया कि इस लड़के की बेअदबी से ऐसा मालूम होता है कि इसके नुतफे में फर्क है। अल्लाह अकबर, ख्याल फरमाया आपने मेरे अजीज दोस्तों, वो जब एक लड़का उसने ऐसा किया तो आज हम अपने मुआशरे के अंदर देखें कि हमारे जो बच्चे हैं वो किस कदर अपने बुजुर्गों का एहतराम करते हैं। अल्लाह अकबर, मेरे अजीज दोस्तों ये भी अदब है। हम अपने छोटे बच्चों को इस बात की तलकीन करें कि बेटे सर पर टोपी रखा करो, सर पर टोपी का रखना ये भी अदब और साइश्तगी की एक बड़ी अच्छी अलामत है। लेकिन हुजूर वाला, जब सर पर हमारे बच्चों की टोपियां तो जब हों कि जब हमारे सरों पर भी टोपी हो, और जब हम खुद ही नंगे हो जाएंगे, हमारे सर नंगे रहेंगे, तो बताइए हमारे बेटों के सर पर टोपियां क्यों होने लगी। मेरे अजीज दोस्तों ये सब बातें वो हैं कि जिन चीजों पर हमारी नजर नहीं पड़ती, और यही वो छोटी छोटी चीजें हैं कि जिनसे हमारी सोसाइटी, हमारा मुआशरा अच्छा हो सकता है। दूर की बातों को जाने दीजिए, अपने घर को देखिए कि घर के अंदर क्या आग लग रही है, और इससे जो हमारा मुआशरा खराब हो रहा है उस मुआशरे को दुरुस्त कीजिए। और छोटे छोटे बच्चे, आज के छोटे बच्चे हैं, कल ये नौजवान होंगे, कल इनके बाजुओं के ऊपर मेरे दोस्तों दीन और दुनिया दोनों का बोझ होगा। तो अगर आज हमने इनकी सही तरबियत नहीं की, आप यकीन मानिए कि आइंदा चल करके फिर ये क्या कर सकते हैं। ये तो मेरे दोस्तों लड़कों की बात रही, आइए लड़कियों की बात भी सुनते चले जाइए। बड़े घरों में होता यह है कि लड़कियों के पास सब कुछ होता है, लेकिन वो बेचारी लड़कियां खाना वो नहीं पका सकती जी, घरेलू इंतजाम उनको मालूम नहीं, सीना परोना का काम वो नहीं जानती। तो अब आप ख्याल फरमाइए कि जब उनकी फैमिली के अंदर जब लड़कियां खाना नहीं पका सकती, बच्चों की तरबियत के मुतालिक और उसके अलावा किस तरह से घर को सजाना चाहिए, जब इसका इल्म अगर ना हो लड़कियों को, तब आप ख्याल फरमाइए कि फिर वो लड़कियां कैसे लड़कियां कहलाई जाएंगी। अगर वो लड़की है तो उसके लिए जरूरी है कि घरेलू जिंदगी, खाने पकाने का काम, परोने का काम, ये बोझली वगैरह का काम जो है, स्वयं का काम, ये काम बहुत ही जरूरी है। इससे मेरे दोस्तों एक औरत को इस किस्म का जज्बा पैदा होता है, वो मेहनत करती है और उससे उनकी सेहत पर और हेल्थ पर अच्छा असर पड़ता है। तो बाप की भी ड्यूटी है और माँ की भी ड्यूटी है कि वो अपनी बच्चियों को 10-12 साल की उम्र में इस तरह ट्रेन कर दे कि वो बच्चियां एक घर को आसानी के साथ संभाल सके। मेरे अजीज दोस्तों, अगर हमने अपने लड़कों लड़कियों के साथ ऐसा कर दिया तो इसका मतलब यह है कि हमने उनको बहुत बड़ी दौलत दे दी, और अगर हम ऐसा नहीं करते तो इसका मतलब यह है कि हमने उनको सब कुछ दिया मगर जो देने की चीज थी वह हम उनको न दे सके। और ये उस वक्त की बात होगी कि जब वक्त हमारे हाथ से जा चुका होगा। ए खुदावंदे आलम, हमारे मर्दों को, बाप को और माँ दोनों को तौफीक दे कि वो अपने बच्चों को अच्छी तालीम दे और अपने घर के अंदर उनको इस काबिल बना दे कि वो दीन और दुनिया की जिम्मेदारियों को